नमस्कार। टेस्ट ऑफ ओडिशा रे आपण समस्त को मो तरफ अनेक अनेक स्वागत। आज आम तैयारी करबा एग ऑमलेट। ताहले एही वीडियो को आपण शेष पर्यंत देखंतु। जदि भल लागिवो एही वीडियो आपण को ताहले प्लीज लाइक एंड शेयर करिवे। आउ जदि मो चैनल रे नुआ अछंती सब्सक्राइब करि दियंतु। आउ पाखरे थिबा छोटो बेल आइकन को मध्य क्लिक करि देबे, जहा द्वारा मो जहा भी वीडियो अपलोड करबी ताहार नोटिफिकेशन आपण माने पाई परिबे। ताहले चलंतु स्टार्ट करिबा आजिर रेसिपी। एग ऑमलेट पाई मु प्रथमे गोटे बड़ पियाज को छोट छोट काटिकी रखी। से हलदी लुण लंका को भी छोट छोट कर रखी। हलदी लुण भी गोल सारी। एबे मु 4टा अंडा नहीं। 4टा आपण जी अंडा नेबे से हिसाब रे पियाज काटिबे। जदि अधिका अंडा नौछंती ताहले आउ टिके अधिका पियाज काटिबे। जदि कम नौछंती से हिसाब रे छोट पियाज गोटे भी काटिबे। तो मु प्रथमे पियाज लंका हलदी लुण एथिपाई गोळेई देइछि, जेमिति कि अंडाटा को भांगिकी से गोळेले हलदीर छोट छोट ऊपर भासु थाए, एते भलसे मिसेनी। तो सेथिपाई मु प्रथमे पियाज को लुण को हलदी लंका गोळेकी रखी देइछि। तापरे अंडा 4टा आनिछि। अंडा को एबे भांगिकी पकोउछि। अंडा को एबे भांगिकी मु जदि सेथिरे गोळौछि ताहले किछि भी रहिबनी, आराम से भलसे गोळेई हे जिवो। आपण भलसे ताको गोळेई देबे आ से भलसे अंडा सहित मिसी जिवो। तो मु एबे आउ गोटे अछि सेटा भांगिकी गोळौछि मु। एबे देखंतु अंडाटा हलदी लुण पियाज लंका सहित बहुत भलसे मिसी जाइछि। एबे मु गोटे पैन रे गोटे बड़ स्पून तेल नेइछि। सेथिरे किछि जीरा भी ऐड करबी। आपण चाहिले सुखिला लंका भी ऐड कर परबे। जेहेतु मु कंचा लंका ऑलरेडी ऐड करके रखिछि, तो मु सेथिपई आ कंचा लंका पकोउनी। मु 4टा अंडा नहीं, तो मु 2टा अंडार मु ऑलरेडी पकेइछि। आ 2टा रखिछि आ गोटे बनेबा पई। एबे देखंतु गोटे साइड हेई आसीबा देखा जाउछि कि आ अंडार कलर भी केते भल देखा जाउछि। एई अंडाटा हेई आसिलानी। मु एबे एई अंडा को गोटे प्लेट को काढी दउछि। ए पैन रे थिबा जीरा उडा को मु काढी देली। एगेन मु आ गोटे स्पून ऑयल ऐड करूछि। सोरिष तेल मु ऐड करिछि। तो आ किछि जीरा, देन बाकी थिबा बळका अंडा जेतिकी सेटा को मु एबे एथिरे पकेइबी।
गोटे साइड तार हेई आसिलानी लगुच। एबे मु ओल्टेइकिरी अलगा साइड करूची। अंडा एबे ऑमलेट हेई आसिलानी। मु एटा को भी प्लेट को काढ़ी दउची। अंडा गोटे जोटा कि छोट छुआ ओनली नुहे बड़ मान को भी भल लगे। तो से आपण घरे करिकी बहुत टाइम खाई पारे। बहुत इजीली जल्दी हो जाए। देखंतु आ जदि मो वीडियो भल लगी ताहले प्लीज लाइक एंड शेयर करेंगे, सब्सक्राइब भी करदेवे। रहुची, नमस्कार।